السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. اللہ تعالیٰ کا عظیم احسان ہے کہ جس نے ہمیں اس مبارک محفل میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ اپنی بارگاہ میں ہمارا یہ بیٹھنا، یہ وقت صرف کرنا قبول فرمائے اور ہمیں اس مجلس سے استفادہ کرنے کا موقع عنایت فرمائے. آپ سب جانتے ہیں کہ آج کی اس محفل کا جو مقصد ہے وہ ہے اسلام کے اندر جو قانونی وراثت ہے اس کے بارے میں کچھ بنیادی معلومات حاصل کرنا. چونکہ ہم سب جو ہے ایک مسلمان ہونے کے ناطے اس بات سے باخبر ہے کہ اسلام کے اندر اس علم کی کتنی اہمیت ہے، اس کے لیے میں آپ کو صرف ایک نقطہ آپ کے سامنے بیان کروں گا کہ اسلام کی جو بنیادی اعمال ہیں یا اسلام کی جو ارکان ہیں، توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج. توحید کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی مختلف مقامات پہ واضح کیا ہے. اس کے بعد جب ہم عملی طور سے اسلامی ارکان کی طرف آتے ہیں، ان میں سب سے پہلی نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے اور حج ہے. ان چار ارکان کے بارے میں جب ہم قرآن کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ان چار ارکان کے بارے میں قرآن کی جو ارشادات ہیں وہ مختصر نظر آتے ہیں. نماز کو ہی لے لیجیے، اقیم الصلاۃ، اس کے آگے ہمیں کچھ نہیں ملتا ہے. آتوا الزکاۃ، خذ من اموالہم صدقہ، اس کے آگے ہمیں کچھ نہیں ملتا ہے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اس کے آگے کوئی تفصیل نہیں ہے. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کیسے کرنا ہے، کیا کرنا ہے، کوئی تفصیل ہمیں قرآن کے اندر نہیں ملتی. یہ قرآن کے اندر اسلامی ارکان کا حال ہے، یہاں اسلامی ارکان کے بارے میں مختصر بات کی گئی. لیکن جب وراثت کا موقع آیا تو اللہ تعالی نے اس کو سورہ نساء کی کئی آیات میں تفصیل کے ساتھ بیان کیا، اور یہ نقطہ یہاں بیان کرنے کے لیے کافی ہے کہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج کے مقابلے میں علم وراثت کی کتنی اہمیت ہے. کیونکہ اس میں اگر ہم احادیث کا سہارا لیں گے، احادیث جو اس کے بارے میں، جو اس کی اہمیت کے بارے میں وارد ہے وہ اکثر سنن ضعیف ہے. لیکن ہمیں اس طرف جانے کی ضرورت، جب ہمارے سامنے سورج کی روشنی ہے تو ہمیں چراغ جلانے کی ضرورت نہیں ہے. تو قرآن اس بات کا خود گواہ ہے کہ قرآن کے اندر علم وراثت کو کس طرح اجاگر کیا گیا، کس طرح اس کی اہمیت کو بیان کیا گیا. اور چونکہ اس جیسے جو پروگرام ہوتے ہیں جہاں علم وراثت کے بارے میں یعنی پڑھایا جاتا ہے، بنیادی معلومات دی جاتی ہے، وقت کے لحاظ سے یہ پروگرام، یعنی ہمارے پاس وقت کم ہوتا ہے اور علمی مواد زیادہ ہوتا ہے. اب ہم کیا کریں گے؟ عربی کے اندر مقولہ ہے، ما لا یدرک کلہ لا یدرک جلہ، جو چیز ہمیں ساری کی ساری حاصل نہیں ہوگی تو اس کا جو میکسیمم حصہ ہم کو ملتا ہے وہ تو ملے گی، وہ تو ہم لے لیں گے. اگر ہمیں
इस दिन में आज हमने 2 बजे से शुरू करना है मगरिब तक, 2-4 घंटे हमारे पास आते हैं। और इल्म वरासत एक ऐसा इल्म है जो अगर हम साल भर भी पढ़ेंगे तो काफ़ी नहीं है हमारे पास वक्त। तो अब हम 2 घंटों में इस इल्म को कैसे समेटेंगे? तो इसका मतलब है कि हमारे पास जो इसकी इम्पोर्टेंस चीज़ें हैं, जो इसकी बुनियादी चीज़ें हैं, हम उनके बारे में बात करेंगे। और अगर इंशाल्लाह कभी ज़िंदगी में मौका मिला तो तफसीलात के बारे में भी बात होगी इंशाल्लाह। क्योंकि एक मुसलमान के लिए इल्म का मरहला या इल्म सीखना ये कभी मुनक़ते इस मुसलमान की ज़िंदगी में हमेशा जो है इल्म का हुसूल उसका मकसद रहता है। तो हम इंशाल्लाह शुरू करेंगे मार्गदर्शन। इस सब्जेक्ट की जो मैंने जो इसका जो इसकी जो तबीयत है ना, ये बैठने वाला सब्जेक्ट नहीं है। जो कुछ हम पढ़ा लेना कभी तो उसमें कभी बैठा भी जाता है, लेकिन ये एक सब्जेक्ट है जो कहता है कि मैं बैठकर जो है पढ़ा नहीं सकता हूँ। जब मैं खड़ा हो गया तो आपको भी जाए, आप खड़े नहीं हो जाएंगे लेकिन आप यहाँ से खड़े रहेंगे। थोड़ा धीरे से मूवमेंट करो। ठीक है। सबसे पहले हमें ये बात ज़रूरी जाननी है कि वरासत जो इल्म है इसका तस्वुर हमें पेश करना है। इल्म वरासत इसको हम इल्म मीरास भी कहते हैं, इसको हम इल्म फराइज भी कहते हैं। इससे क्या मुराद है? बहुत सारे उलमा ने जो है इसकी जो है तारीफ़ की है कि इससे क्या मुराद है, लेकिन मैं आपको एक तारीफ जो है मुंतख करूँगा और उसके बाद मैं समझाने की कोशिश करूँगा इससे मुराद है। कहते हैं इल्मी मीरास या इल्मी फराइज से मुराद, मैं अरबी में लिखूँगा और उसके बाद आपको इसकी तशरीह भी करूँ। इल्म ये एक ऐसा इल्म है, ये एक ऐसा इल्म है युरफ़ बिही, जिस इल्म के जरिए हमें इस बात की मारिफत हासिल होती है, इस बात की मालूमात हासिल होती है। मन यरिफ कि कौन वरासत का हकदार है, वर्मता यरिफ और अगर कोई वारिस है तो उसको कब वरासत मिलेगी, वह मकदार मैरिफ और उसको जो वरासत मिलेगी उसकी मकदार क्या है। इल्म ऐसा इल्म है युरफ बिही, जिस इल्म से हमें ये पता चलेगा मन यरिफ कि कौन वारिस है, किसको वरासत मिलेगी, वह मता यरिफ कब मिलेगी, वो मकदार मायस और कितनी मकदार में उसको वरासत मिलेगी। अगर हम आपसे सवाल करेंगे कि इस इल्म को पढ़ने का क्या फायदा है, इस इल्म को पढ़ने का फायदा ये है कि हमें हकदार को उसका हक पहुंचाना है, हमें हकदार को उसका हक पहुंचाना है। यहां पे जब हम कहते हैं कि हकदार को उसका हक पहुंचाना है, इस कलाम के अंदर 3 चीजों का जिक्र आता है, हकदार और हक कितने होंगे, ये कहां से लिया जाएगा, जिसका वो मुतालबा करेगा हकदार,
या जो आदमी ये हक छोड़कर जाएगा। तो इसीलिए जब हम कहते हैं कि जब हम कोई इल्म पढ़ेगी हमारे पास उस इल्म को पढ़ने का फायदा तब है जब हमारे पास वो बुनियादी चीज़ें मैसर हों जो हमें पढ़ने के लिए ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर हमने यहाँ पे आज एक कोर्स किया है, क्या है कोर्स के नाम क्या है? कोर्स का नाम है कानूनी वरासत। इसके लिए इंतज़ामिया ने क्या क्या लाया? एक मुदर्रिस लाया और उसके बाद तालिबे इल्म लाए और उसके बाद मुदर्रिस के पास क्या है जो ट्रांसफ़र करना है किस में? इल्मी मवाद, मटीरियल। अगर यहाँ पे इंतज़ामिया ने कोर्स का इनकार किया, उसका टारगेट ये है कि हम लड़कों को इल्मी वरासत पढ़ाएंगे, लेकिन यहाँ पे लड़के तो आए इल्मी वरासत पढ़ने के, लेकिन यहाँ पे किसी MBBS डॉक्टर को लाया गया, उसका सब्जेक्ट अलग है। जिस तरह एक मौलवी साहब फर्स्ट एड नहीं पढ़ा सकते हैं, इसी तरह एक MBBS डॉक्टर इल्मी वरासत, हाँ हो सकता है उनके पास मालूम हो, मौलवी के पास भी फर्स्ट एड मालूम होगी, लेकिन डॉक्टर के पास भी होगी, लेकिन ज़रूरत क्या है? उसके पास वो मटेरियल होना चाहिए जो लड़कों तक। आप अगर यहाँ पे मुदर्रिस आया लेकिन तालिबे इल्म नहीं आए तो उसका क्या काम है? अगर तालिबे इल्म आए मुदर्रिस नहीं आए तो क्या काम? तो हमें ये कोर्स मुनाकिद करने के लिए बुनियादी चीज़ें कितनी चाहिए? तीन, मुदर्रिस, स्टूडेंट और इल्मी क्या? इल्मी मवाद। इसी तरह जब हम इल्मी मवाद पढ़ते हैं तो हमारे लिए भी जो है तीन चीज़ों का होना जिन पर हमारे इस इल्म की बुनियाद बढ़ती है। अगर उन तीन चीज़ों में से एक चीज़ भी गायब हुई तो हमारे आगे बढ़ने का कोई फायदा? उसमें सबसे पहले एक है मुवर्रिस। ये कौन आदमी है? ये वो आदमी है जिसने मरने के बाद कुछ पीछे छोड़ा है, उसको हम अपनी इस्तेलाह में क्या कहते हैं? मुवर्रिस, मिनी मरने वाला। उसके बाद उसका जो माल हमें ट्रांसफर करना है किसको, उसको हम नाम देते हैं वारिस। अब हमें मुवर्रिस से एक चीज ट्रांसफर करनी है किसको? क्या? अल-हक़ुल मौरूस। ये है वो चीज जो वरासत बन गई, इसको हम क्या बोलते हैं? हक़ी मौरूस। अब देखिए अगर इन तीन चीजों में से एक चीज भी आपके पास नहीं है, अगर कोई मुवर्रिस है भी अभी कोई आदमी जिंदा है तो हमारा क्या काम है? अभी कोई आदमी जिंदा है अभी इल्मे वरासत का उसमें दखल नहीं है। अब अगर कोई आदमी मर गया उसके पीछे कोई वारिस है ही नहीं तो हमारा कोई काम? अगर कोई आदमी मर गया और उसने अपने पीछे वारिस भी छोड़ा है लेकिन उसके पास कुछ है ही नहीं, हमारा क्या काम है? तो इल्मी वरासत के लिए हमें बुनियादी तौर से कितनी चीज़ों का होना ज़रूरी है? तीन। और इन्हीं तीन चीज़ों पर इल्म वरासत की बुनियाद बढ़ती है, इसीलिए इनको हम क्या बोलते हैं? अरकानुल इर्स। अरकानुल इर्स जिस तरह नमाज हम पढ़ते हैं तो नमाज के लिए क्या अरकान की जरूरत पड़ती है ना, हर चीज़ के लिए अरकान की जरूरत पड़ती है। तो इसी तरह इल्म मीरास के लिए हमें कितने अरकान की जरूरत है? तीन। और इन्हीं तीन अरकान पे इल्म मीरास की बुनियाद पड़ती है। लेकिन यहां पे एक चीज का इजाफा करना जरूरी है। जब हमने कहा कि सबसे पहले
हमारे पास एक आदमी ऐसा होना चाहिए जो इस दुनिया से चला रहे, जिसका इंतकाल हो, क्योंकि मरने से पहले इल्मे वरासत का कंसेप्ट नहीं है। मरने से पहले इल्मे वरासत का कोई तसव्वुर नहीं है। वरासत का बन भी है एक इंसान की, बहुत सारे सवाल हमने पेश किए ना, तो ज़िमनन जो है उनका जवाब भी आएगा। वरासत का तसव्वुर का है मरने के बाद। मरने से पहले अगर कोई आदमी, मेरे पास ये चीज है, मेरे पास ये कीमती चीज है, मैं इसको तकसीम करना चाहता हूं, इसको वरासत नहीं कहते हैं, इसको हम कहते हैं हिबा। क्या कहते हैं? हिबा। मैं अपनी मर्जी से अपनी मिल्कियत में से कोई चीज किसी को दूं, वो गिफ्ट है। अरबी में इसको क्या कहते हैं? हिबा। और इसीलिए बात सवाल करती है कि अगर कोई अपनी वरासत अपनी जिंदगी में तकसीम करे, ये सवाल गलत है। किस पर से गलत? और एक आदमी अपनी वरासत खुद तकसीम कर ही नहीं सकता है, वो अपनी चीज तकसीम कर, प्रॉपर्टी को कहेंगे, वो अपनी मिल्कियत तकसीम कर सकता है। सवाल और समझ, सवाल क्या होना चाहिए? क्या एक आदमी अपनी मिल्कियत, कोई चीज जो उसकी मिल्कियत में, अपनी जिंदगी में तकसीम कर सकता है? हम कहेंगे इसमें कोई हर्ज नहीं। ये क्या है? ये गिफ्ट है, यही बात है। क्योंकि इस्लाम के अंदर जब आप इल्मी मिरास पढ़ते हैं, तो मैंने कहा कि हमारा जो टारगेट है वो क्या है? हमारा टारगेट ये है, इसमें ये वारिस, इससे हमें, इसको हमें एक चीज देनी है। वो कहां से लेनी है? इससे। उससे क्या लेनी है? ये। तो हमारा जो खेल है तीन चीजों के इर्द गिर्द घूमता है। लेकिन टारगेट क्या हमारा है? ईसारुल हुकूक इला अहलीहा, हकदारों को अपना हक पहुंचाना है। और यहां पे जो है इस बात की वजाहत जरूरी है कि जब हम दुनिया के अंदर माली तबादला करते हैं, क्या करते हैं? माली तबादला करते हैं। माली तबादला से मतलब क्या है? मेरे पास एक माल है, आपके पास एक माल है, हम आपस में इसको तब्दील करते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? तबादला। इसके दो पहलू हैं, इसके दो पहलू, या तो आप और मेरे दरमियान माली तबादला होगा, मैं आपको माल दूंगा और आप भी माल देंगे, इसको हम बोलते हैं तबादला बेवज, मैंने दी आपको चीज, आपने वापस एक चीज, इसको हम क्या बोलते हैं? मुबादलतुल माल बिमाल बेवज, यानी किसी एवज के जरिए। जैसे हम खरीद फरोख्त करते हैं, क्या करते हैं? खरीद फरोख्त। या मैं आप पसंद, आपके पास रूम है, मैं आपको रेंट देता हूं, आपने क्या दी? मैंने आपको पैसे दिए, आपने मुझे उसका मनफा दिया। या कोई आपके पास कोई चीज है, मशीन है, मैं आपको किराए पे लेता हूं, मैं पैसे देता हूं, आप उसकी जो है उसकी मनफात मुझे देते हैं। तो ये क्या है? ये भी तबादला माली है। इसके मुकाबले में एक तबादला माली है जो बगैर इवज के होता है। क्या होता है? माली तबादला, मैंने कहा इसके दो पहलू, एक होता है कि एक तरफ से, ये दोनों तरफ से होता है, मैं दे दूंगा आपको मल, आप दे दें कुछ, ये खरीद फिरुख में आता है या ईजार वगैरह में आता है। लेकिन एक माली तबादला होता है जो वन साइडेड होता है, जो वन साइडेड। इसमें इसके तीन पहलू हैं। एक आदमी का माल दूसरे इंसान तक कैसे ट्रांसफर होता है? तीन तरीके से। कितने? तीन तरीके। एक तरीका है हिबा, जिसको आप अंग्रेजी में गिफ्ट कहते हैं। दूसरा किस्म है वसीयत, और तीसरा किस्म है, तीसरी किस्म है मीरास। तीनों तरीकों में क्या होता है? एक आदमी का माल दूसरे आदमी तक पहुंचता है, मुंतकिल होता है, लेकिन इसमें इवज नहीं होता है। ये इस्लामी तरीके हैं, लेकिन आप इसमें फर्क करने की जरूरत है। हिबा क्या है?
मेरे पास ये चीज है, इंसान के पास जितनी भी कोई मिल्कियत है, मतलब आज कल हमारे पास क्या होता है, मकान होते हैं, जमीन होता है, दुकान होता है, बैंक बैलेंस होती है। इंसान कहता है कि मेरे पास बच्चे हैं, मैं अपने बच्चों में इसको तकसीम करूं। तो मैंने कहा इसमें सवाल क्या करना है, क्या इंसान अपनी प्रॉपर्टी को तकसीम कर सकता है? सवाल ये होना चाहिए, सवाल ये नहीं होना चाहिए क्या इंसान अपनी विरासत तकसीम कर सकता है, नहीं, बल्कि इंसान ये इसके इख्तियार में नहीं है। ये विरासत तकसीम करना ये किसके जिम्मे है? इसमें खुद अल्लाह ने दखल दिया है, इसमें इंसान का कुछ नहीं चलेगा। इंसान को अपने जीते जी इस बात का शरीयत ने हक दिया है कि उसके पास जो माल है वो जिसको चाहे दे सकता है एज गिफ्ट। अलबत्ता इसमें इस्लाम ने हमें ज़ाबता सिखाया, अगर एक बाप अपनी प्रॉपर्टी को अपने बच्चों में तकसीम करना चाहे अपनी जिंदगी में, तो उसको अल्लाह के नबी ने फरमाया इत्तकुल्लाह वअदिलु बैन औलादिकुम, अपने बच्चों के दरमियान अदल करो। क्या करो? अदल। अल्लाह से डरो और अपने बच्चों के दरमियान अदल करो। अदल से मुराद क्या है? अब यहाँ पे जो है अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अदल करो, अदल करना जरूरी है, किसी ने अदल नहीं किया तो वो क्या होगा? गुनाहगार होगा। अब इस अदल की तशरीह जो है उलमा ने दो तरीके से की है, इस अदल की तशरीह उलमा ने दो तरीके से की है। एक मौकिफ उलमा का ये है कि अगर एक आदमी के पास एक बेटा है एक बेटी है, तो अगर उसके पास कोई चीज है तो वो उसको दो हिस्सों में तकसीम करे, इक्वल। क्या करे? अदल से मतलब क्या है? क्योंकि अदल जो अरबी लफ्ज है इसका मतलब ही है ये ऐसा होना चाहिए, इसमें कहीं इधर उधर नहीं चलेगा, ये इसकी लुगवी तारीफ है। क्या है? और लुगवी तारीफ का मतलब, उससे मतलब क्या रहेगा? इससे मुराद ये लिया जाता है कि अगर आदमी के पास लड़का है लड़की है उसको अपनी प्रॉपर्टी तकसीम करिए तो वो दो हिस्से कर सकता है इक्वल। हिबा के अंदर एक इंसान को एक ऑप्शन ये है कि वो अपनी प्रॉपर्टी को इक्वल, और इसकी एक हदीस भी तायिद करती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अगर गिफ्ट में ज्यादा किसी को देता तो किसको देता? बेटी को। अल्लाह के नबी ने फरमाया लव कुंतु मुफद्दलन अहदन फिल अताया, अगर मैं गिफ्ट्स में किसी को क्या देता? प्रेफरेंस देता, तो किसको? बेटी को। और कुरान की इस बार इसका यानी हदीस भी इसका गवाह है कि अदल से मुराद क्या है, ये एक मौकिफ है। इसके मुकाबले में बाज़ उलमा का मौकिफ है कि अदल से मुराद यहां लड़के को दो हिस्से दे दो और लड़की को एक, जिस तरह प्रॉपर्टी है, जिस तरह विरासत है। क्यों? देखिए वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जिस तरह विरासत को तकसीम किया है, क्या इसमें किसी को शक हो सकता है कि ये अदल पे मबनी नहीं है? अल्लाह की जो तकसीम है वो तो मबनी मबनी पर अदल है। तो अगर अल्लाह ताला ने अदल से काम लेते हुए लड़के को दो हिस्से दिए और लड़की को एक, तो गिफ्ट में भी ऐसा ही होना चाहिए। अब ये इंसान की मर्जी पे मुनहसर है कि वो इस पे अमल करे या इस पे अमल करे। इसमें ला तब्दीअ फी मसाइलिल खिलाफ, एक आदमी इस पे अमल करेगा एक आदमी इस पे अमल करेगा, दोनों के पास दलील है। किसी फरीक को ये कहने का हक नहीं कि ये गलत है। क्यों? दोनों क्या है? इज्तिहाद पे, क्योंकि हदीस के अंदर जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ इत्तकुल्लाह वअदिलु बैन औलादिकुम, वहां पे अदल की तशरीह नहीं की गई। अब तशरीह जो है ना उलमा ने की, एक तरफ से उन्होंने कहा कि कुरान को हम गवाह बनाकर कहते हैं कि लड़के को दो हिस्से मिलेगी लड़की को, क्योंकि प्रॉपर्टी जब अल्लाह ताला ने जब मेरा तकसीम की तो उसने अदल से काम लिया, तो इस अदल का तकाजा यह है कि जिंदगी में भी ऐसा ही किया जाए। और बाद में कहते हैं कि नहीं, जो इसका जो लफ्जी तर्जमा है वह क्या है? इक्वल। और हदीस इसकी गवाह है कि अल्लाह के नबी फरमाए कि अगर मैं ज्यादा किसी को देता तो किसको देता? लड़की को। तो इसका मतलब है कि इक्वल शेयर होना चाहिए। ठीक है, ये होता है अगर एक आदमी अपने बच्चों के दरमियान कोई चीज तकसीम करेगा।
अब अगर कोई आदमी उसके पास बच्चे वगैरह नहीं, उसके पास बहन भाई है, तो उसमें उसको अदल का वाजिब नहीं है। एक आदमी चाहे तो अपने एक भाई को दे सकता है, एक आदमी चाहे तो अपनी पूरी प्रॉपर्टी अपनी एक बहन को दे सकता है। क्यों? अदल किसमें है? जरूरी किसमें अदल है? बेटों में, बच्चों में। लेकिन बहन भाइयों में अदल अफजल है। अफजल क्या है? अदल से ही काम ले, लेकिन अगर वो चाहे तो उसकी मर्जी है, अगर वो चाहे तो उसकी। तो ये है एक तरीका इस्लाम के अंदर किसी चीज की, चीज किसी आदमी का कोई माल दूसरे आदमी तक ट्रांसफर करने की, वो क्या है। और इसमें हिबा क्या है? ये कब होता है? ये जिंदगी के अंदर होता है। मेरे पास ये चीज है, मैंने इसको दी, इसको ट्रांसफर की, अल्लाह तो ये इसका मालिक बन गए, अब ये इसकी मर्जी है, ये इसमें क्या करेगा। ये जिंदगी में ही इसके मालिकाना हुक मैंने इसको दी, और इसकी कोई लिमिट, इसकी कोई लिमिट इस्लाम के अंदर नहीं। अलबत्ता यहां पे एक बात बताना जरूरी है कि अगर हम अपने माशरे को देखें, यहां बाप के पास प्रॉपर्टी होती है। अब बच्चे वो सब देखते हैं कि कभी बाप के साथ एक बेटा होता है, वो कहते हैं कि नहीं जी, एक बेटा उससे फायदा हासिल करता है, दूसरे बाप के बेटे से महरूम होते हैं। अब वो कहते हैं कि मैं अपनी जिंदगी में ही फितना खड़ा करना चाहता हूँ, तो वो क्या करता है? वो कहता है कि मैं अपनी प्रॉपर्टी को अपने बच्चों में तकसीम। लेकिन ऐसा बाप क्या अपनी प्रॉपर्टी को तकसीम करेगा अगर उसको ये लगेगा कि दूसरे दिन उसके बच्चे उसको ओल्ड एज हाउस में पहुँचाएंगे? कर सकता है? अकल में दिक्कत तकाजा है? कोशिश पर क्या होगा? पंजे जाएंगे सिंह का शराब मासिन का? वही करेगा जिसको ये पता होगा कि मेरे बच्चे सेटल है, या मुझे अपना कोई पेंशन या कोई सोर्स ऑफ इनकम है, तो वो कर सकता है। इसीलिए जहना देखिए, ऐसी चीजें अगर आप पढ़ेंगे, मसलन यहाँ पे हमारे जो नौजवान कवि अल्लामा गोगल से पूछते हैं, अल्लामा गोगल है ना, अल्लामा गोगल से सवाल करेंगे आप, अल्लामा गोगल आपको किसका जवाब देगा? जाहिर सी बात है वो कश्मीर से बाहर जो उलमा है उनका जवाब। अरब के उलमा इस चीज को जायज करार नहीं देते हैं। किस चीज को? कि बाप अपनी जिंदगी के अंदर कोई चीज बच्चों के अंदर तकसीम करेगा, क्योंकि कुछ भी हो सकता है, कुछ भी। लेकिन ऐसे जवाब या ऐसे अहकाम जो है चेंज हो सकते हैं। अरब का एक अपना माहौल है, यहाँ का अपना माहौल, लेकिन मैंने कहा कि यहाँ इस माहौल में ऐसा करना, क्योंकि हिबा जो है ये बेसिकली जायज है, बेसिकली ये जायज है। और हमेशा इस्लाम के अंदर आप देखेंगे कोई जायज चीज कब हराम बनती है, कोई बेसिक सामने आएंगे। तो अगर किसी बाप को लगेगा कि उसके बाद बच्चे कहेंगे जाओ रोड पे जाओ या मस्जिद भी खाली है वहां पे हमाम जल रहा है जाओ वहां पे जाओ, तो ऐसे बाप को ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। बहरहाल उसके बाद आता है एक वसीयत। वसीयत एक ऐसा मरहला है जिसका एक हिस्सा जिंदगी के अंदर होता है और एक हिस्सा मरने के बाद। वसीयत क्या कहते हैं? इससे मैं भी एक इंसान अपने माल को दूसरे इंसान तक ट्रांसफर कर सकता है। इसको हम क्या बोलते हैं? वसीयत। कि एक आदमी जो है ना अपने जीते जी कहेगा कि मेरे माल में से ये हिस्सा मस्जिद को देना, हॉस्पिटल को देना, या दर्जगाह को देना, या फलानी आदमी है वो गरीब है उसको देना, या मेरा ये रिश्तेदार है घर दामाद मैंने इसको लाया है, या मैंने इसको अडॉप्ट किया है इसके लिए मैं देता हूं। ये कब देगा? अभी नहीं देगा, बल्कि जिंदगी में ये कहकर रखेगा। लेकिन इसकी तनखीज कब होगी? इसके मरने के बाद। इसको हम क्या बोलते हैं? जिस तरह हिबा के अंदर कोई लिमिट नहीं है, लेकिन वसीयत में लिमिट है, वसीयत में। तो एक फर्क हिबा और वसीयत में क्या है? हिबा अनलिमिट होता है और वसीयत लिमिटेड होती है। वसीयत में कितनी लिमिट है? एक तिहाई। वसीयत जो है 1/3 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। ये एक फर्क है। हिबा हम किसी को भी दे सकते हैं, हिबा हम किसी को भी दे सकते हैं, चाहे वो वारिस हो या ना हो,
लेकिन वसीयत हम वारिस को नहीं दे सकते। अल्लाह के नबी ने फरमाया ला वसीयत ले वारिस, वारिस के लिए वसीयत नहीं है। तो ये फर्क है दूसरी, क्या हिबा किसी को भी दे सकते हैं लेकिन वसीयत वारिस के लिए। तो अब यहां पे हम अपने माशरे की बात करेंगे, यहां पे वसीयत दो लोगों के लिए चल सकती है, हिबा भी और वसीयत भी। हमारे माशरे में कोई किसी बच्चे को अडॉप्ट करता है, वो उसका वारिस नहीं है। जो कुछ वो देना चाहे या तो अपनी जिंदगी में या जिंदगी में कहकर रखेगा कि मुझे मेरे मरने के बाद इसको इतना देना है, और उसकी मिकदार कितनी है 1/3। या कोई घर दामाद लाएगा, या तो जिंदगी में उसको कुछ हिबा देगा या वसीयत करके रखेगा। अगर इन दो रास्तों में से कोई रास्ता उसने इख्तियार नहीं किया तो मीरास से ये दोनों महरूम हो जाएंगे। समझ आवा? तो वसीयत के अंदर जो है ना कितने कंडीशन है, दो कंडीशन है। एक ये है कि वसीयत वारिस के लिए नहीं होनी चाहिए, और दूसरा वसीयत 1/3 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अब अगर किसी ने वसीयत वारिस के लिए की है या वसीयत 1/3 से ज्यादा की है, तो अगर वारिस उसमें रजामंद है तो वो उसको कंटिन्यू कर सकते हैं, वरना स्टॉप। अगर किसी ने वसीयत ज्यादा की होगी तो वो वसीयत टूट सकती है। लेकिन हक किसका है? मान लो कि एक आदमी ने अपने मरने से पहले वसीयत की है, उसके पास मान लो 1,00,000 रुपये था, उसने कहा 50,000 रुपये की मैं वसीयत करता हूँ, ये कितनी हूँ 50 की, तो उसको कितना हक था 33 का कर सकता था। अब उसमें जो 17,000 का जो इजाफा, ये किसका असल हक है? वर्ष वो कहेंगे नहीं ठीक है हम इसको अलाउ करते हैं, तो फिर ये जायज है, फिर ये जायज। उसके बाद आते हैं हम, अगर ये दो चीजें हमारे पास, दो तरीके हैं किसी का माल दूसरी तरफ दूसरे फरी तक ट्रांसफर करने का, अब क्या रह गए? मीरास। एक इंसान जब मरता है वो अपने पीछे जो कुछ माल पीछे छोड़कर जाता है उसको हम अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं तरीका। क्या बोलते हैं? तरीका। ये आया है तरका से, तरका अरबी में क्या होता है? छोड़ना। तरका या तुर्क कुछ उसने छोड़ा, तो उससे निकला है तरीका। तरीका क्या होता है? तरीका अगर आपसे पूछा जाएगा तरीके से मुराद क्या है, तरीका से मुराद ये वो माल है, मैं यत्रुकुहुल मैयत, जिसको मैयत अपने पीछे छोड़कर जाता है, मिन माल, या तो माल होगा, और माल की दो किस्में हैं, मनकुला गैर मनकुला, औ हक, या एक इंसान अपने पीछे माल नहीं हक छोड़कर जाता है, हक छोड़कर जाता है। मतलब किसी आदमी का कत्ल हुआ, किसी आदमी का मर गया ना, अब वो अपने पीछे या तो उसके पास जो अपनी प्रॉपर्टी है कि माल छोड़कर गया, लेकिन इसके अलावा एक और हक छोड़कर जाता है, उसके वारिसों को एक हक मिलता है, एक राइट मिलता है कि वो कातिल से क्या ले, या दियत ले या किसास ले। अगर दियत ली वो तो भी वो भी माल हो गए, लेकिन अगर उन्होंने कहा किसास, ये असल में किसका, ये कोई इसका कोई माली हुक्म है, इसकी कोई माली वैल्यू नहीं है, लेकिन ये हक है, ये हक है। या इसी तरह हम कभी कहते हैं कि अगर कोई आदमी उसको जिंदगी के अंदर जो है ना किसी ने तोहमत लगाई, अभी उसकी तनवीज नहीं हुई, जो तोहमत उस पर ऊपर लगाई गई इस्लामी हुक्म के अंदर जो है ना, तोहमत लगाने वाले को क्या देना है, कोड़ा। लेकिन वो आदमी मर गया, वो मुतालबा करता है कि इसके ऊपर जो है हद नाफिज की जाए, लेकिन वो आदमी खुद मर गया, अब ये हक किसको मुंतकल हुआ? उसके वारिस। लेकिन ये माली, इसमें माली वैल्यू नहीं है। एक और चीज होती है जो एक मैयत पीछे छोड़कर जाता है, उसका नाम है इख्तिसास। क्या है? इख्तिसास। इख्तिसास से मुराद में आपको, चूंकि ये हूबहू उससे नहीं मिलता है, लेकिन मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। आपके पास अभी जो भी चीजें होती हैं वो एक ब्रांड होता है। क्या होता है? मतलब किसी ने, किसी के पास नीच दुकान है, उसका एक अपना एक नाम है। क्या है? अगर उसको देखा जाए तो उसकी कोई वैल्यू, लेकिन मार्केट में उसकी वैल्यू है।
अगर किसी को आप बेचेंगे वो चीज, वो कहेंगे ये क्या है, ये नाम है, बजाय इसकी कोई वैल्यू हमें नजर, लेकिन मार्केट में उसकी वैल्यू होती है। ये इक्तिसाद नहीं है, लेकिन मैं करीब यानी आपको समझाता हूं, जिसको आज हम फ्रेंचाइज कहते हैं। क्या होता है अगर आप किसी से फ्रेंचाइज खरीदते हैं, वो क्या होता है, नाम होता है, बजाय इसको कोई उसकी वैल्यू नहीं, लेकिन है उसकी वैल्यू। लेकिन इक्तिसाद असल में कहते हैं हम, अगर किसी आदमी ने कुत्ते को ट्रेनिंग दी, कुत्ते को ट्रेनिंग दी, कुत्ते की कीमत नहीं है इस्लाम में, इसकी खुद कीमत, लेकिन ट्रेनिंग का वैल्यू है, ट्रेनिंग का, इसको बोलते हैं इख्तिसास। तो तरीका से मुराद क्या है, एक आदमी अपने पीछे छोड़ कर जाता है माल, हक या इख्तिसास। अब अगर किसी आदमी ने अपने पीछे तरीका छोड़ा, उसको क्या करना है, क्या करना है, पहले ही माना लिमिट, पहले क्या करना है। अब देखिए इसमें जो है शरीयत ने 5 हुकूक रखे हैं, कितने, जो स्टेप बाय स्टेप हमें चलना है। हमारे पास तरीका है, क्या है, मान लो कि एक आदमी मर गए, उसने अपने पीछे दस हजार छोड़े, क्या छोड़े, ये क्या है, बस यही सारा उसकी प्रॉपर्टी है, सारा तरीका हमारे पास कितना है, 10,000। सबसे 10,000 बड़ा ये कम हो जाएगा, 10,000 बढ़ेगा, 10,000 इस पर काम कैसे, बगरा बगर, ना ना कैसे बगरा, ये 10,000 है, एक आदमी मर गया, उसने उसकी जो होल प्रॉपर्टी है वो कितनी है, 10,000। तो ये हमारे पास तरीका है। अब इसको क्या करना है, इसने कहा पहले ही मरहले पे इसको तकसीम करना है, नहीं, पहले मरहले पे उसको कफन दफन का इंतजाम करना है, एक मैयत उसको कफन पहनाना है, दफन करना है, अगर उसको कब्रिस्तान खरीदना है, कहाँ से खरीदेंगे, लेकिन चैलेंजेस है, शीत पसंद है, गाँव में पसंद है, हमारे पास कब्रिस्तान नहीं है, तो हम ये क्या करना है, खरीदना है ना, ये तो नहीं दे देंगे ना, कोई बस्ती देती है। अब आजकल क्या होता है, अब अगर कोई आदमी आए वो उसी दौरान मर गए, अभी कब्रिस्तान उसका, उसने अभी कब्रिस्तान इंतजाम नहीं किया था, तो अब अपने गांव में भी उसको कोई जानता नहीं है, उसको कब्र खरीदनी है, पैसे कहाँ से लेंगे, इसी में से कफन दफन का इंतजाम, कफन देने वाले को, गुस्ल देने वाले को, कब्र खोदने वाले को, जो उजरत देनी, ये सारा किसी उठेगा, इसके तरीका से ये अलग बात है, हमारे यहाँ क्या होता है, ये अलग बात है, यहाँ कफन पहनाते हैं कम से कम, यहाँ गुस्ल भी देते हैं, यहाँ कब्र भी खोदते हैं, लेकिन हम शरीयत को बताएंगे कि जो कफन दफन का इंतजाम होगा वो इससे उठेगा। तो पहले नंबर पर ये तरतीब के साथ है, कफन दफन का इंतजाम। दूसरे नंबर पे देखा जाएगा कर्जा, हमारे पास जो कर्जे होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक कर्जा वो है जिसका बराहे रास्त ताल्लुक तरीका के साथ है, मसलन कोई आदमी मर गया, उसने अपने पीछे आटू छोड़ा, क्या छोड़ा, आटू छोड़ा, वो आटू उसने कहीं गिरवी रखा हुआ है, उसने किसी से 2,000 रुपये उधार लिए हैं, वो आटू जो है उसके पास क्या है, गिरवी है, पहले हमें उस आटू को छुड़ाना है, उसकी कीमत अगर 10,000 रुपये है, लेकिन उसकी भी कोई वैल्यू जब तक हम उसको नहीं छुड़ाएंगे, ये वो कर्जा है जिसका ताल्लुक किसके साथ है, तरीका के साथ, सबसे पहले इसको छुड़ाना है। दूसरा रहा वो कर्जा, वो कर्जा अगर किसी से उसने 2,000 लिए लेकिन उसमें आटू रखा है, उसने क्या, गिरवी, 2,000 किसी और से लिया है लेकिन उसने गिरवी कोई चीज नहीं रखी, तो उसके बाद वो 2,000 दे देंगे,
उसके बाद वो 10,000 देंगे। तो कर्जे की कितनी किस्में हैं? दो। वो कर्जा जिसका ताल्लुक तरीका के साथ होगा। तीसरे नंबर पर आम कर्जा, तीसरे नंबर पर आम कर्जा। अब इसमें भी दो पहलू हैं, एक होता है अल्लाह का कर्जा और एक होता है मखलूक का कर्जा। लेकिन ये आम कर्जा है, इसमें कोई चीज गिरवी नहीं रखेंगे। मसलन किसी ने अपनी बहन, अपनी माँ को या अपनी खातून को जो है महर नहीं दिया हुआ, तो सबसे पहले उसके माल में से, उसके तरीके में से क्या उठाया जाएगा? या किसी से उसने उधार ले ली 1,000-2,000, वो किस में से उठाया जाएगा? इसमें से। उसके बाद देखा जाएगा कि अगर उसने कोई नजर मानी हुई थी, लेकिन नजर मानने से, नजर पूरी करने से पहले वो मर गया, ज़कात का कोई माल है उसको पहले, ये अल्लाह का कर्जा है। हम यहाँ पे मखलूक का कर्जा क्यों मुकद्दम करते हैं? क्योंकि हुकूकुल इबाद मबनीयतुन अलल मुतालबा व हुकूकुल्लाह मबनीयतुन अलल मुसामहा। अल्लाह ताला जो है अपने हुकूक से जो है वो माफ कर सकते हैं, लेकिन बंदा अपने हुकूक माफ नहीं कर सकता है। तीसरी चीज, चौथी चीज हमें देखने हैं, किसी किस्म की वसीयत तो नहीं की है, किसी किस्म की वसीयत तो नहीं की है। और उसके बाद अगर कुछ बचता है तो वो नसीबुल वारिस, यानी वारिस का हिस्सा। यहां पे हमारा काम शुरू होता है, यहां पे हमारा काम शुरू होता है। अब आए आप टच करो अरकान के साथ, अगर कोई आदमी मर गया वो सारा खत्म यहां पे हो गया, आपका क्या काम है? कोई काम नहीं। तो सबसे पहले आदमी मिलना चाहिए कि मर गया, उसके बाद उसका कोई हकदार होना चाहिए जो दावा करता है कि मैं इसका वारिस हूं, और उसके बाद पीछे कुछ छोड़ा हुआ हो, तब हमारा काम बनता है। अब जब हमें ये सारी चीजें हासिल हो गई, हमारे पास इर्स के या वरासत के जो अरकान हैं वो हासिल हो गए, अब हमें जो है ना एक और चीज देखनी है। मसलन जैसे मैंने आपको बोला कि यहां पे एक कोर्स का इनकार किया गया है, कोर्स का मकसद क्या है? आपके पास इल्म वरासत की मालूमात फराहम करना। देखिए यहां पे 10 साल का कोई बच्चा है? नहीं है। ये उनकी 15 साल का कोई है? इसका मतलब है जिन्होंने ये कोर्स किया है उन्होंने ये शर्त रखी है कि ऊपर वाली एज का कोई लिमिट नहीं है, लेकिन 10 साल का बच्चा नहीं होना चाहिए। क्यों? सआराई सिर्फ जारी होता, सआराई ये शर्त किसकी है? स्टूडेंट के साथ। अब इन्होंने एक और शर्त रखी है, किसमें? मुदर्रिस में, कि मुदर्रिस ऐसा होना चाहिए जिसके पास इल्मी वरासत का इल्म कुछ हो जो पहुंचाए। और उसके बाद जो हम आपको मसलन इल्मी वरासत आप तक पहुंचाएंगे, लेकिन उसमें भी एक शर्त है कि वो उसके बारे में इल्म होना चाहिए। मसलन कोई आदमी वो एक्सपर्ट होता है अपने इल्म में, लेकिन वो दूसरे को एक्सप्लेन नहीं कर सकता है। यहां पे मेरे कहने का मतलब है कि जब हमारे पास अरकानुल इर्स आ गए, उसके बाद हमें शुरूत देखने हैं। क्या देखने हैं? शुरूत, यानी कानूनी वरासत की शुरूत क्या है? कानूनी वरासत के जिस तरह अरकान 3 है, ये शुरूत भी 3 है। क्या है? शुरूत भी 3। नंबर 1, जो मुवरिस है, जो मर गया, उसका मरना साबित हो। यानी कि कोई आदमी अभी जिंदा है, हम कहें कि क्या उसका माल तकसीम करें? नहीं, ये इल्म वरासत नहीं है। उस आदमी का मरना साबित हो, कैसे मरना साबित हो? उसका इंतकाल हुआ, उसके बाद उसको कफन, या तो आपने किसी आदमी को अपनी नजर आंखों से देखा कि मर गया, या तो किसी इलाके में आज कोई आदमी मर गए, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि फलाना भी मर गया, यानी बहुत सारे लोग आपको खबर दे रहे हैं। तीसरी चीज है जिसको हम कहते हैं
الموت الحكمي. मरने के यानी हम किस तरह किसी का मरना किसी की डेथ साबित कर सकते हैं? हॉस्पिटल में किसी ने नहीं डेथ सर्टिफिकेट जरा की तो मर गए, आपने अपने आंखों से देखा, या किसी कोई आदमी किसी अलावे मर गया आपको इतला पहुंची, बहुत सारे लोग रहे कि नहीं मर गए, तो ये इसमें कोई शक नहीं है. लेकिन एक होता है अल नौतुल हुक्म, ये हमें कानूनी वरासत में इसकी जरूरत तब पड़ती है जब कोई आदमी गुमशुदा हो जाए, जब कोई आदमी गुम हो जाए. तो इस्लामी कानून में जो आदमी गुम होता है उसको दूसरे लोगों के साथ वास्ता होता है. और इसमें फिक्र इस्लामी के अंदर दो अहम मसाइल जन्म लेते हैं. एक वो है कि अगर कोई आदमी शादीशुदा था, वो गुम हो गया, तो उसके पीछे क्या है? उसकी बीवी है. अब बीवी को इस्लाम ने दो हक दिए हैं, या तो वो अपना निकाह कैंसिल कराए, क्या कराए? कैंसिल कराए. या अगर वो वेट करती है, फिर वेट करने के बाद जब काजी उस आदमी के मरने का फैसला सुनाता है तो उस वक्त वो एज जिसका जिसका शौहर मर गए होता है वो इज्जत गुजारे, उसके बाद वो निकाह. तो औरत को कितने हक हैं? दो हक. एक ये है कि औरत का शौहर यानी गुम हो गया, एक साल दो साल उसका कोई पता नहीं है, वो कह रही कि मुझे अपनी हाजात पूरी नहीं होती है, मैं अपने निकाह को वन साइडेड कैंसिल कराना चाहता हूँ. उसका नाम है फस्क. क्या होता है? फस्क. तो फस्क में क्या होता है? औरत जो है वन साइडेड अपना निकाह कैंसिल कराए, लेकिन ये फस्क काजी कराता है. तो फतवा लगे इसी पर जी, यहाँ पे कोई नहीं करता, यहाँ पे सिर्फ ऑथराइज्ड आदमी जो हुकूमत का होगा वो कैंसिल करा सकता है. हमारा मुफ्ती साहब यहाँ पे कैंसिल नहीं करा सकता है. दूसरी चीज़ है कि वो कह के नहीं मैं वेट करूँगी, लेकिन और भी टाइम होता है, एक वक्त आता है जब वो अपना फैसला अपना मुकदमा कहाँ पे अदालत में लेकर जाती, तो फिर अदालत में वहाँ पे एक प्रोसेस होता है. उसके बाद एक वक्त आता है जब काजी या जब जज उस आदमी के मरे हुए उस आदमी के मरने का फैसला सुनाता है, अगरचि वो आदमी जिंदा ही क्यों ना हो, लेकिन जब उसके मौत का हुक्म सुनाया गया कि फलानी आदमी को हमने इतना टाइम वेट किया वो नहीं आए, उसका कोई अता पता नहीं है, तो आज हम इसके इस डेट में उसके मरने का फैसला सुनाते हैं. उसके बाद उसकी बीवी इद्दत गुजारेगी 4 महीने 10 दिन, उसके बाद वो निकाह, उसके पास अगर कोई माल होगा तो अब हम उसको तकसीम करेंगे. चूंकि एक मसला है, लंबा मसला है, उस तफसील में नहीं जाना चाहता कि काजी को कब उसका फैसला सुनाना है, ये अलग चैप्टर है, लेकिन इंशाल्लाह कभी मौका मिलेगा तो उसके बारे में वजाहत करेंगे. लेकिन मसला ये है कि जब जज फैसला सुनाएगा कि फलानी आदमी फलानी दिन से जो है लापता है, आज तक हमने उसका वेट किया लेकिन वो नहीं आया, उसकी कोई आता पता नहीं, तो आज हम उसके दिन इस दिन आज हम डिसाइड करते हैं कि ये आदमी मर चुका है, अगर जो वो जिंदा है क्यों ना हो, इसको हम क्या बोलते हैं? अल-मौतुल हुक्म. इसके बाद जो है ना अब कानूनी वरासत में क्या है, उसका माल हम तकसीम कर सकते हैं. तो ये शर्त है किसकी? मुवारिस. अब रह गया हमारे पास वारिस. वारिस का ये शर्त है कि जिस वक्त मुवारिस मर गया उस वक्त वारिस का जिंदा होना साबित हो, उस वक्त वारिस का जिंदा होना साबित हो. मसलन आज कौन सी डेट है? आज 29/11 है. 29/10. अच्छा 10/11. माना कि आज की डेट में कोई आदमी मर गया, इस वक्त कितने बच गए? 3. ये है शख्स का नाम है अहमद, इसका बेटा है आदिल, बच्चों इतना एक है उसका बेटा आदिल. अहमद की वफात 2:45 पे हुई,
और आदिल की वफात 2:46 पे हुई। तो आदिल जो है अहमद का वारिस है। कब हुआ? इसके 1 मिनट बाद ये जिंदा था, 1 मिनट तक वो। अब कभी जो है ना ऐसे कुछ वाकत होते हैं कि जहां पे भूचाल आता है या रोड एक्सीडेंट में बाप बेटी की ऑन स्पॉट डेथ होती है, उसको हम कानूनी वारस में कहते हैं अल-नौतुल जमाई। क्या बोलते हैं? ये लास्ट में आपको पढ़ाया जाता है। यहां पे भी कानूनी वरासत में ये लास्ट में पढ़ाया जाता है। लेकिन अभी आप ये देखो, मैं आपको समझा रहा हूं कि जो वारिस की जो शर्त है, वारिस की शर्त क्या है? जिस वक्त मुवर्रिस मर गया उस वक्त वारिस जिंदा था। तो ये मैंने आपको मिसाल दी, 2:45 जो है मुवर्रिस मर गया और उसके 1 मिनट बाद आदमी उसका बेटा मर गया, तो आदिल जो है अहमद का वारिस साबित हो गया। लेकिन अगर 2:44 पर आदिल मर गया और 45 पे बाप मर गया तो आदिल अहमद का वारिस क्यों नहीं है? क्योंकि यहां पे वारिस की शर्त नहीं पाई गई। अब यहां पे एक ऐसा मसाला है जिसके बारे में आप सब जानना चाहते हैं। सर, मैंने भी अगर एक दो पद जाने वारिस में इसके देखो, या तो पैदा होने का मसला नहीं, या तो मरने का मसला। वारिस में शरत, नफर गुजरा, मुवारिस गुजरा। मैंने कहा अवे वो ना, मैं आज वो डेट टेस्ट अभी कोई एड्रेस बताया, 9 नवंबर एवं 8 अक्टूबर, आज 29 अक्टूबर है। 2:45 अहमद इसका ये मर गया, इसका बेटा आदिल 2:46 पर यानी माप के 1 मिनट बाद गोश्त बर्दाश्त मोल गुजर सकती मोल। लेकिन आदिल जो है कानूनी वरासत में अहमद का वारिस है। अब अगर जवान बेटी की अचानक डेथ हुई 2:44 में, बाप को बर्दाश्त नहीं, उसको भी हार्ट अटैक हुआ, वो भी मर गया, तो आदिल वारिस। अगर आदिल के बेटे होंगे, बच्चे होंगे, तो वो उनका बाप ही जब वारिस नहीं है तो बच्चे अजब हो गए। ये तो आपको पता है ना, इसने ये उपाय, यहां सबको पता है अजब क्या होता है। अगर किसी से पूछा जाएगा कि इसकी स्पेलिंग क्या है, अजल की स्पेलिंग क्या है, कोशिश तुम नाम ये कोई अजल, ये है अजल। देखिए हमारा जिस हमारा माशरा जिन हालात की अकासी करता है ना, यहां दूर दूर तक शरीयत का तस्वुरी नहीं है। क्या है? यहां पे दूर दूर तक शरीयत का तस्वुर नहीं है। ये मसला आप बड़े गौर से सुनना। यहाँ पे जो हमारे माशरे में जो कभी कहीं कुछ वाक्यात पेश होते हैं कि एक आदमी है उसके 2 बेटे हैं, क्या है? 2 बेटे हैं, और 2 बेटों में से कहते हुए सर मान लो एक आदमी है, उसका नाम है अब्दुल्ला, अब्दुल्ला के 2 बेटे हैं अहमद मोहम्मद। होता क्या है, मसलन ये आदमी बड़ा था, ये बेटा बड़ा था, अहमद का अपनी बाप की जिंदगी में ही इंतकाल हुआ। अब मान लो ये किसने शादी की है, इसके बच्चे हैं, और मान लो कि ये शादी के बगैर ही है या इसके भी बच्चे हैं। अब जिस वक्त अब्दुल्ला का इंतकाल हो जाएगा, अब्दुल्ला जिस वक्त मर जाएगा, तो अब्दुल्ला ने अपने पीछे जो वरासत छोड़ी है वो किसको मिलेगी? जो उसका वारिस होगा। और हमने कहा कानूनी वरासत में शर्त यह है कि वारिस का
मुवरिस की वफात के वक्त जिंदा होना साबित हो। जब जिंदा, जब हम देखते हैं तो वहां पे जिंदा कौन था, और ये देखते हैं कि ये अपने बाप की वफात से पहले ही मर गया, तो एज पर कानूनी वरासत, वरासत फर्स्ट जनरेशन को मिलेगी। इसके जो बच्चे हैं वो सेकंड जनरेशन है। अब यहां पे सवाल पैदा होता है कि आप कहते हैं कि कानूनी वरासत ये ऐसा इल्म है जिसको अल्लाह ताला ने अरकानी इस्लाम के मुकाबले में वजाहत के साथ बयान किया था। यहां पर आप देखिए ये कैसा जुल्म है। अमूमन देखा जाता है कि ये बड़ा बेटा है, इसी ने अपना घर की प्रॉपर्टी में, घर की बड़ा डेवलपमेंट में इसने अपना कंट्रीब्यूशन ज्यादा दिया होता है। ये कैसे, इसके बच्चे कैसे मालूम होते हैं, और ये अभी तो कमा रही था, इसको सब मिल रहा है बाप का। दरअसल ये मसाले पैदा होते हैं इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, ये एशिया का कितना है, सारे अरब मुल्क किसके आते हैं, एशिया में आते हैं। तो अगर इसमें चार मुल्क हम निकालेंगे, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान और मालदीव, कितना आता है, मान लो आधा ही, एक भरे अजम का आधा हिस्सा जहां पे सिस्टम है जॉइंट फैमिली का, कितने भरे अजम दुनिया के अंदर है, 6.5 भरे अजम में जॉइंट फैमिली का सिस्टम हमें नजर नहीं है। ये वहां पर मसले पैदा होते हैं जहां पर जॉइंट फैमिली का सिस्टम है। अब देखिए इस्लाम ने अपने पैरोकारों को जिंदगी गुजारने के लिए डील दी है, आजाद रखा है कि आप जिस तरह जिंदगी गुजारो हमें उससे लेना देना। इस्लाम में मुसलमानों को दो चीजों से वास्ता है, एक है इबादत, एक है मामूलात। इबादत में हम बाउंड हैं, हम कोई इबादत नहीं कर सकते जब तक हमें अल्लाह और उसके रसूल की तरफ गाइडलाइन ना हो, लेकिन मामूलात हम किस तरह गुजारेंगे जिंदगी, इसमें हमें इस्लाम ने आजादी दी है। और इसमें एक सिस्टम यह है कि हमारी जो रहने का जो सिस्टम है, हम जॉइंट फैमिलीज में रहते हैं। इससे क्या होता है, इससे कुछ मसाइल जन्म लेते हैं, क्या लेते हैं, इस जॉइंट फैमिली सिस्टम से कुछ मसाइल जन्म लेते हैं। हालांकि इसमें फायदे भी हैं, हमारे सिस्टम में इसको लगता है कि यह फायदेमंद बात है, लेकिन कभी कभार इसमें कुछ मसाइल जन्म लेते हैं जो अगर इस्लाम को बदनाम करने का जरिया बनते हैं, तो उस वक्त आप इस्लाम को अपना दिफा करने का हक देते हैं क्या भाई जी, ये किसे कहना, अरे भाई इस्लाम ने क्या किया, इस्लाम ने आपको आजाद छोड़ा, आप जिंदगी किस तरह गुजारो, लेकिन जब इस्लाम के ऊपर कोई आंच आएगी तो कम से कम इस इस्लाम को तो ये मौका दे दो कि आपको अपनी सफाई पेश करने का मौका है, इसको अपना दिफा करने का मौका तो दो। उस वक्त इस्लाम क्या कहता है, देखिए मैंने आपको एक सामने मिसाल दी, अब्दुल्ला का इंतकाल जब हुआ तो उस वक्त अहमद मर चुका था और देखा ही जा में, लेकिन होता क्या है, हमारे सिस्टम है, हमारे सिस्टम में यह आदमी यह कहते हैं ना शरीयत ये माने कि वो मानने शरीयत वगैरह शरीयत किस पत्थर का नाम, वो उसको पता नहीं हो, मस्जिद दरवाजा, वल्लाह हमने, हम जिस माशरे में रहते हैं ना, हमको पता है हम किस माशरे के लोग हैं। ये आदमी जो है ना, इसको पता ही नहीं होगा शरीयत किस चीज का नाम है, लेकिन इसको ये पता होगा, ये नहीं, एमिस वनते नमाज अरकान तेमिस पाए, मगर एमिस आज पाए मे हो बो बेस बोस शुरी हजा गई अजल अजल अजल। देखिए ये हमारे सिस्टम का फर्क है। अब यहां पे इस्लाम बदनाम हो रहा है, देखिए आप सब पढ़े लिखे लोग हैं, ये सोन नौजवान आसन बीच ना कुछ दुकान पे डिस्कस चल अगर इस्लाम किस अगेंस्ट, ऑफिस में बैठे होते हैं लोग तो भी जब डिस्कस करते हैं ना, हे इस्लामन क्या थाम चोर जनान, इस्लामन क्या थम यमिस यम ग प्रॉपर्टी नश बेदखल महरूम, ये क्या हो जाए, अच्छे हमेशा इस्लाम के खिलाफ एंटी प्रोपगंडा पन्न मजलिस में कर। अब जब हमें गैर मुस्लिम कोई हमारे खिलाफ कोई प्रोपगंडा, तो उसकी तो दूरी बात, हम खुद जो है ना इस्लाम के मुताबिक मतलब जो है ना अपना मनफी प्रोपगंडा करते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ जब इस्लाम बदनाम हो रहा है तो इस्लाम को यहाँ पे अपना दिफा करने का भरपूर हक है। वो दिखा पा कैसे करें, इस्लाम चू वनान की ये जो प्रॉब्लम आप यहाँ पे क्रिएट हुई, ये आपके सिस्टम में खराब, ये मुझ में नहीं,
ये खराबी किस में है? आपकी सिस्टम। अगर ये अहमद, अगर ये अहमद जब जिस दिन इसकी शादी हुई, अगर उस दिन ये अपने बाप से अलग हुआ, इसने अपनी अलग जिंदगी गुजारी, अब उसके बाद जो उसने कमाया वो किसको मिलेगा? लेकिन है क्या ये चरण काम हो कर चुके हैं सवाल, ये चरण मोल अंत व मालूम लिया अबीक, हदीस है अंत व मालूम लिया अबीक, मगर किस में? आपका माल आपके बाप को मिलना चाहिए। कौन सा माल? खाने के लिए, पीने के लिए, बस कपड़ा पहनने के लिए। अगर आपका बाप कहेगा कि आपके माल में से मैं 1000 मस्जिद को देंगे, जायज नहीं है। अगर आपका बाप कहता है कि मुझे आपके माल में से, बेटे के माल में से 1000 चाहिए, मैं मस्जिद को डोनेशन दे दूंगा, लेकिन जायज नहीं है। आपके माल में बाप को क्या हक है? उसका खाना, उसका पीना, उसका कपड़ा, रहन सहन, बस ये बुनियादी जरूरत। लेकिन यहां पर हदीस पीछे अंत व मालूक है सॉरी प्रॉपर्टी शान ने चुका हूं इसका मिजवान, अब किसको मिली वो प्रॉपर्टी? देखिए यहां पे ये आदमी इस्लाम का शेल्टर लेता है। को इस्लाम बदना, इस्लाम क्या होना, ये आपके सिस्टम में खराबी है। अगर इसने शादी के बाद, अगर कोई आदमी शादी से पहले मरता, अगर ये अहमद शादी से पहले मरता, इसने जो कमाया होता वो किसको मिलता? बाप को मिलता, बाप को और माँ को, उसमें भाई का हिस्सा नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जिस रोज एक इंसान की शादी होती है, उसी रोज उसी रात में उसकी रिलेशन दो और आदमी से बढ़ जाती है, एक तो वो बेबी, और अगर उसी रात उसका हमल लग गया तो उसका बच्चे के साथ भी उसकी रिलेशन। अब शादी के बाद जब वो मरता है तो उसका माल किसको जाएगा? यहां जाएगा, क्योंकि जॉइंट फैमिली सिस्टम है, तो इसके जो अपने बच्चे हैं, जो बीवी है, वो सड़क पर आ जाएंगे। तो प्रॉब्लम कहां पर है? हमारे सिस्टम में। अच्छा, मैंने अभी आपको बताया कि इस्लाम के अंदर किसी को माल ट्रांसफर करने के कितने तरीके हैं, कितने रास्ते हैं। पहले क्या आता है? दूसरे नंबर पर, उसके बाद इसका नंबर कितना है? इसका नंबर कितना है? ये और ये। अभी अब्दुल्ला किसके लिए पहला दरवाजा भी खुला है, दूसरा दरवाजा भी खुला है। जो दरवाजा इसके मरने के बाद खुलना था वो पहले ही बंद हो गया। पाया समझ? इसको कौन कसम? हम कहां जा डालते हैं? अभी जो दरवाजा बंद पड़ा है हम उसको डॉक करते हैं। अरे वो तो बंद हो गया, वो तो पहले ही बंद, वो जब खुलने वाला था तो उससे पहले ही वो बंद हो गया। लेकिन भाई आपके पास अभी दो दरवाजे हैं, वो तो खुले हैं। मैं अक्सर मिसाल देता हूं कि अगर अभी मस्जिद में है, हमारे पास यहां भागने के लिए जगह किधर है? मान लो यहां पे तेंदुआ आ गया, वो दरवाजे पर बैठ गए, वो कहां पे? तो आप बोलेंगे दरवाजा बंद है तो हम नहीं जाएंगे। अरे खिड़की तो है, को तो प्रॉब्लम क्या है? मैं कहता हूं जो दरवाजे कहां पर है, ये मरने के बाद, ये अभी खुलने से पहले ही बंद हो गया, लेकिन अभी दो दरवाजे खुले हैं, अभी दो दरवाजे खुले हैं, ओपन है, इनको हम खोले, वहां हम जाते नहीं। हम कहते हैं अब्दुल्ला भाई आपके पास अभी दो ऑप्शन है भाई, इनको ये दे दो, ये दे दो। चेट छप क्या होना? देखो आप हम वन से अल्लाह ताला का इरशाद है, आपके ऊपर वसीयत फर्ज की गई, अगर आप मरते वक्त कोई माल अपने पीछे छोड़कर जाते हैं, किसके लिए? वालिदैन के लिए और रिश्तेदारों के लिए। इस आयत में अल्लाह ताला जो है वालिदैन और रिश्तेदारों के लिए वसीयत का हुक्म देता है। लेकिन इस आयत में जो है ना, बाज लोगों के लिए वसीयत मनसूख हो गई। इसमें कितने लोगों का जिक्र है? वालिदैन और रिश्तेदार। रिश्तेदार दो किस्म के होते हैं, एक रिश्तेदार जो वारिस है, एक रिश्तेदार जो वारिस नहीं है। मसलन यहां पे अब्दुल्ला जब मर जाता है, अभी जिंदा है ना, इसको क्या कहेगा अल्लाह ने? कुतिब अलैकुम, तुम्हारे ऊपर फर्ज की गई। इदा हदर अहदकुम अल मौत, जब मौत आ जाए, अभी तो इसकी मौत नहीं आई ना, अभी ये जिंदा है ना, इन तरह का खैरा, अगर इसके पास माल है उसको क्या करना है?
वसीयत करनी है किसके लिए, वालिदैन के लिए, लेकिन वालिदैन के लिए जो है ना वसीयत मंसूख हो गई। अल्लाह के नबी फरमाए ला वसीयत लिवारिस, ला वसीयत लिवारिस। अब अगर इसके जो है ना यहां पर देखिए, यहां पर इसके दो रिलेटिव है, दो अकरबीन है, एक अहमद के बच्चे हैं वो क्या लगते हैं इसके पोते, और इसका अपना बेटा, दोनों रिश्तेदार हैं, लेकिन ये वाला वारिस है ये वाले वारिस नहीं है, तो इनकी इनके बारे में जो वसीयत है उसको किसने मनसूख किया, किसने वसीयत जो है मनसूख हुई किसके बारे में, वालिदैन के लिए या उस रिश्तेदार के लिए जो आपका वारिस है, क्योंकि अल्लाह के नबी ने फरमाया ला वसीयत लिल वारिस, लेकिन जो रिश्तेदार आपका वारिस नहीं है उसके लिए जो वसीयत का हुक्म अल्लाह ने फरमाया उसको किसने मनसूख किया, देखा। तो अगर ये आदमी वसीयत नहीं करेगा वो ये क्या बोलेगा, मैंने कहा दो दरवाजे अभी खुले हैं, वो बोलता है कि ये दरवाजा मेरी मर्जी पर मुनहसर मैं नहीं करूंगा, लेकिन ये तो उसको जरूरी करनी, उसने नहीं किया तो दोष इस्लाम पे क्यों। अगर इस आदमी ने इस्लाम पर अमल नहीं किया तो हम क्यों इस्लाम को ले लेंगे, गलती किसकी है, गलती इसकी है अगर इसने अपने जीते जी जो है ना वसीयत नहीं की। मान लो कि हिबा में यह मुख्तार है, इसको ऑप्शन दिया गया कि करेगा या नहीं करेगा अपनी मर्जी है, लेकिन वसीयत है ये नहीं करेगा तो गुनाहगार हो जाएगा, किसके लिए खासकर ऐसे रिश्तेदार जो उसके वारिस। लेकिन जब ऐसा होता नहीं है, यहां पर जंगल का राज है और फिर जंगल के राज में हम क्या ढूंढते हैं, इंसाफ ढूंढते हैं, तो दोष देते हैं किस पे, इस्लाम। आपको मसला एक्सप्लेन हो, जिनके जहनों में ये खटक रहा है ना, मुझे लगता है कि इसके बाद किसी के जहन में ये सवाल पैदा नहीं। और फिर देखो भैया आपको एक बात बताऊं, ये जो लोगों के पास, आप पूरे दुनिया को देख लो, एक सर्वे कर लो, दुनिया के अंदर कितने लोगों की कितने परसेंट है जो अपने पीछे मकान या जमीन छोड़कर जाते हैं, ज्यादा वो लोग हैं जिनके पीछे मकान है। आप अपने इंडिया को ले लो, इंडिया में कितने लोगों के पास मकान नहीं है, सो क्या बोलना, देने पर रहते हैं तो क्या उनके बच्चे नहीं खाते हैं, उनके बच्चे नहीं पीते हैं। सऊदी अरब जो हमें लगता है ना सबसे बड़ा अमीर मुल्क है हमारे नजर में, वहां पर 60% लोगों के पास अपने मकान नहीं है, आदमी मरता है तो बच्चे सड़क पर आ जाते हैं, वहां 60% 70% लोग जो है ना किराए पे रहते हैं। अश्लोमत यार कि ये मौत एपिसोस मार इनको नहीं मिला तो ये अब क्या बन जाएंगे, मर जाएंगे, अजल तो वो हो गए अब ये मर जाएंगे, नहीं ऐसी बात नहीं। अल्लाह ताला जो है ना हर एक को रिज़्क पहुंचाता है, लेकिन देखना है कि अगर यहाँ इस्लाम के ऊपर कोई आँच आती है तो इस्लाम को अपना दिफा करने का हक है, ये नहीं कि आप प्रोपागंडा करो इस्लाम के खिलाफ, क्योंकि इस्लाम एक ऐसा सूरज है जिसको चराग दिखाने की जरूरत, जो किसी भी चैलेंज को कबूल कर सकता है, लेकिन मसला यह है कि आपको अपने इस्लाम के बारे में नॉलेज होनी चाहिए जो हमें नहीं है। फिर क्या होता है, हम फिर गैरों के या अपनों के गलत प्रोपेगंडे के शिकार होते हैं। तो ये मसला हो गया, ये बात चली थी असल में किस पे, शुरूतुल इर्स, शुरूतुल इर्स कि वारिस का क्या शर्त है, कि जिस वक्त मुवरिस का इंतकाल हुआ उस वक्त वारिस का जिंदा होना साबित हो। वलव नुतफा, एक और इजाफा और एक चीज का इजाफा कर दूंगा, अगर ची ये नुतफे की सूरत में होगा, मसलन आज की डेट में जो है अब्दुल्ला मर गया, आज की डेट में अब्दुल्ला मर गया और इसकी कल शादी हुई थी, इसकी कल शादी हुई थी, 6 महीने के बाद इसकी बीवी ने बच्चा पैदा किया, बच्चा किसका है, तो मिनिमम जो है हमारे पास जो प्रेगनेंसी की जो एज है उसके बाद जो बच्चा पैदा होगा वो इसकी तरह मंसूब होगा। हमारे पास डॉक्टर साहब मौजूद है, कितना है प्रेगनेंसी की मिनिमम एज, 6 महीने। फिका भी कहते हैं कि 6 महीने के बाद अगर बच्चा पैदा हुआ इसकी बीवी को तो बच्चा किसका होगा, इसका मतलब है कि वो उस वक्त नुतफे की सूरत में मौजूद था, वो वारिस है। अब अगर 6 महीने से पहले
तो उस वक्त वो इसकी तरफ मंसूब, क्योंकि फिका भी कह रहा है और मेडिकल साइंस भी कह रही है कि 6 महीने से पहले बच्चा पैदा नहीं हो सकता। अगर वो गिर गया तो फिर वो का कोई तस्वर नहीं है, क्योंकि वो अगर अबॉर्शन हो जाएगी तो फिर वो जिंदा नहीं है, लेकिन जब वो जिंदा पैदा होगा वो 6 महीने के बाद। तो 6 महीने की इसके मरने के 6 महीने बाद अगर बच्चा पैदा हो तो वो वारिस होगा, क्योंकि इस ये जब मरा उस वक्त वो जिंदा था, किस सूरत में? नुतफे की सूरत में। तो ये शरीयत के अंदर दो चीज इसकी आती है, एक ये है कि जैसे हमने कहा अभी उसमें मुवरिस में कि उसका यानी फौत होना साबित हो, और इसमें वारिस का मुवरिस की वफात के वक्त जिंदा होना साबित हो, अगर नुतफे की सूरत में। वो नुतफे की सूरत में कैसे होगा ये डिसाइड करेगा जब 6 महीने के बाद अब्दुल्ला की बीवी ने बच्चा पैदा किया। और तीसरी शर्त है कि जो हकी मौरूस हमें अब ट्रांसफर कर रहा है इस तक, यहां से लेकर यहां तक हमारे पास जो हकी मौरूस है उसका हमें इल्म होना चाहिए। ऐसे नहीं कि हम जिस तरह मर्जी आए उस तरह बांटें, बल्कि इसका एक बाजाबता इल्म होना चाहिए जो तकाजा करेंगे किसको क्या देना है। तो कितनी शर्त हो गए? 3। अच्छा, कभी कभार क्या होता है कि कभी कभार ऐसा होता है कि एक आदमी मर गया, उसने अपने पीछे वारिस छोड़े, क्या करें? वारिस छोड़े, माल भी है और ये साबित भी हो गया वारिस है, लेकिन हम फिर भी अब्दुल्ला का माल मोहम्मद को नहीं दे सकते हैं। क्यों? स्पीड ब्रेकर आ गया सामने, पता चला कि मोहम्मद जो है मुसलमान नहीं है, पता चला अब्दुल्ला गैर मुस्लिम था, मोहम्मद मुसलमान है, तो इस सूरत में इनके दरमियान तवारुस नहीं है। पता चला कि मोहम्मद ने जो है अब्दुल्ला का कत्ल किया है, तो इस सूरत में भी जो है मोहम्मद को वरासत नहीं मिलेगी। या पता चला कि मोहम्मद जो है ये अभी भी गुलाम है, क्या है? और ये आजाद है, तो उस सूरत में भी जो है आपस में तबादला तवारुस नहीं होगा। तो ये हमारे पास 3 मवाने हैं, क्या है? कत्ल, इसने कत्ल किया है इसका, या ये इसका दीन इससे डिफरेंट है, या ये रफीक है, क्योंकि इसका तस्वर हमारे पास नहीं है लेकिन हमें बताना है। उसके बाद जब हम इन मवाने को से फारिग होते हैं, अब हमें मर्जी है मार इसके पास आ गए ना, आप मार इसके पास आ गए, ये कुछ भी दे सकता है, कोई लिमिट नहीं उसकी, कोई लिमिट उसकी, कोई लिमिट नहीं, ये अब इसकी मर्जी है, इसकी मर्जी है, ये क्या देगा? इसने गलत किया लेकिन ये गुनाहगार मर गया, इसने अपनी कब्र जला दी। नहीं, वसीयत इसके पास थी, वसीयत इसके पास, ये वसीयत के बगैर ही मर गया, ना इसने हिबा किया ना इसने वसीयत किया। ये कहते हैं कि आप जो ट्रांसफर माल हो गए जिसके पास मोहम्मद के पास बेटी के पास, आप अगर उसको किसी ने समझाया यार गलत होता है तो चौसी बुआ या अहमद अली जी जाके वहाँ जबर भी जमा किए, अब इसी की लिमिट है। अब अगर अब्दुल्ला के मरने के बाद ये तीनों ऑप्शन खत्म हो गए, अब ये इसने ये नहीं किया अब्दुल्ला ने, ये गुनाहगार हो गए, वो गुनाहगार कौन? अब्दुल्ला गुनाहगार। अब जब सारा माल इसके पास आ गया, कंफ्यूजन के मतलब अलबत्त इसके पास है इंसानियत का ऑप्शन, इस्लाम का ऑप्शन। इस्लाम कहता है कि हुक्म अल कादी ला युहल्लु हरामन वला युहर्रिमु हलालन, हुक्म अल कादी कि जज फैसला चुन हलालस हराम बनावन तो हरामस हलाल। एक दफा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दो सहाबी आए लड़ते हुए, तो
जमीन का कोई आपस पे तनाजा था, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना उनको पहले जजमेंट सुनाने से पहले काउंसलिंग की। क्या की? काउंसलिंग कैसे की? कहा देखो मैं आपके दरमियान फैसला करूंगा, इन्नमा अना अहकुमु अला नहवी मा अस्मा, मैं तुम्हारे दरमियान फैसला करूंगा, जजमेंट करूंगा। कैसे? अकॉर्डिंग टू जो आप बोलोगे, अकॉर्डिंग टू जो आप बोलोगे, आप जो बोलोगे उस हिसाब से मैं फैसला सुनाऊंगा। मुमकिन है जालिम चर्ब जबानी इस्तेमाल करेगा, मुझे लगेगा कि यही सच्चा है, मजलूम जो है ना उसको अपना केस प्ले करने नहीं आएगा तो मुझे लगेगा कि वो झूठा है। लेकिन सुनो, अगर मैंने आपको इस बाई का एक टुकड़ा भी जमीन में दिया तो ये जहन्नम का टुकड़ा है, ले लो यार। अगर हकीकत में हम जाएंगे, इस बाई का जो कंट्रीब्यूशन है वो किसको चला गया? हमारे सिस्टम की वजह से। ये जो यहाँ पे होता है, ये आदमी कहता है कि मुझे शरीयत अगर कोई फैसला मंजूर, अपनी मर्जी के लिए, अपनी खुदगर्जी के लिए। लेकिन अगर उसको किसी वक्त ये एहसास हुआ कि नहीं भाई, नहीं भाई, मुझे इसका मेरे पास इनका इनका बात, क्योंकि इसके मेरे भाई ने जो जो घर के अंदर जो कंट्रीब्यूशन किया, मकान बनाया या उसको सर्विस करता था, जो अक्सर यहाँ पे होता है, तो अब ये अपनी कब्र ठंडी करने के लिए इनको अपना कुछ दे सकता है। वो उसकी मर्जी पर मुने से वो खुद देखेगा कि मेरे पास कितना है जो भाई का आया है। लेकिन अगर वो नहीं देता तो गुनाहगार नहीं है। नहीं, अब सबसे पहले गुनाहगार ये है। लेकिन अगर इसको पता है ये भी गुनाह में शामिल है। अच्छा। देखो मैंने कहा ना, मैं इसीलिए आपको रूल बताता हूँ, हुक्म अल काज़ी ला युहल अल हराम, बनावट के हकीकत छुप नहीं सकती बनावट के। इसके पास जो माल आ गया ना, वो क्या है? वो इसका हकदार नहीं है। हकीकत छुप नहीं सकती बनावट। अब बनावट की उसूल क्या है? आप ये कहते हैं कि ये मेरा मोरिस था, मैंने इससे माल लिया। हकीकत यह है कि ये उसका हक, इसको वही मिलेगा जो इसका बाप का था। लेकिन जो बाई की कंट्रीब्यूशन है इसमें, उस पर हाथ साफ कर लिया किसने? इसने। तो इस वजह से जो है अब्दुल्ला वन थर्ड हाँ जरूरी नहीं। देखो एक शर्त में जो है अब्दुल्ला को कोई वसीयत करने की जरूरत नहीं। अगर अब्दुल्ला के पास मोहम्मद के बदले है फातिमा, अब इस सूरत में अहमद के बच्चे अजल नहीं हुए। इस सूरत में अहमद के बच्चे कभी भी अजल, चाहे उसके पास एक बेटी है या एक से ज्यादा बेटे। क्यों? अगर अब्दुल्ला मर गया तो, अगर एक है तो उसको एक बट दो मिलेगा, अगर दो बेटियां हैं तो उनको दो बट तीन मिलेगा। जो यहां जो आधा बचेगा वो इनको मिलेगा, पोतों को मिलेगा। यहां पर जो वन थर्ड बचेगा वो इनको जाएगा। वो वारिस है उस वक्त, वो उस वक्त कानूनी वारिस है। क्या है? कानूनी वारिस। समझा? अजल खत्म का सच। हाँ, मैं कह रहा था कि अगर अब्दुल्ला के दो बेटे हैं, एक है अहमद एक है मोहम्मद, अहमद का अपने बाप की जिंदगी में ही वफात हुई, तो हम कहेंगे कि यहां कशीर अजल होगा। लेकिन इस्लामी अजल, इस्लामी अजल में क्या है? इस्लामी अजल है ही नहीं, उसका कंसेप्ट नहीं। इस्लामी अजल में ये क्या है? इस्लाम में क्या कंसेप्ट है? हिबा करेगा, और अगर हिबा नहीं करता तो वसीयत उसको जरूरी करनी है। वसीयत उसको जरूरी करनी है। अब अगर मान लो कि अब्दुल्ला के एक बेटा अहमद था और एक बेटी फातिमा थी, या दो बेटियां थी या तीन बेटियां थी, बेटा एक ही था, लेकिन बेटा मर गया, बेटा मर गया, तो उस सूरत में कोई प्रॉब्लम नहीं। क्यों? क्योंकि अगर एक बेटी है उसको अपने बाप के अब्दुल्ला के हिस्से में से आधा मिलेगा, और जो आधा मिलेगा वो आधा बचेगा वो इसके बेटों को जाएगा, अहमद के बेटे, क्योंकि पोते उस वक्त वारिस है। अगर दो बेटियां हैं तो उनको दो बटा तीन मिलेगा, दो तिहाई, तो एक तिहाई जो बच जाएगा वो इनको मिलेगा। अगर अगर अब्दुल्ला की एक बेटी है और अहमद की सिर्फ बेटियां हैं, तो इनको एक बटा दो मिलेगा और एक बटा छह इनको मिलेगा, छठा हिस्सा। लेकिन अगर बेटे हैं तो फिर इस यहां से जो बच जाएगा वो उनको मिलेगा। तो उस समय यहां पे अजल का तस्वुर, अजल का तस्वुर ये है कि जब यहां पे जो फर्स्ट जनरेशन का कौन है, लड़का है, तो फर्स्ट जनरेशन में जाएगा। उसके बाद जो हमारा अभी जो असली काम शुरू हो रहा है, मुझे क्या हुआ?
अजान दी जाएगी अपने वक्त पे, कस बजे? सात बजे। बाकी बजे? बड़ी देर बाद।